Hi dear students, myself Pooja Patwar and today we are going to read our next poem from the book Beehive. The name of the poem is The Snake Trying and this poem has been written by W. रॉस। तो ये जो हमारी पोइम है इन्होंने लिखी है W. रॉस ने और द पोइट हैज़ टोल्ड अस अबाउट द स्नेक। इन दिस पोइम द स्नेक इज़ ट्राइंग टू डू समथिंग। ये हमें टाइटल से पता चल जाता है, बट वॉट इज़ ही ट्राइंग टू डू? ही इज़ एक्चुअली ट्राइंग टू सेव इट सेल्फ, टू प्रोटेक्ट इट सेल्फ फ्राम बींग किल्ड। तो ये अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है। So most of us think of snakes as fearsome symbols of death, but the snake in this poem is itself a victim. तो यहाँ पे ये जो poem में snake है वो बेचारा खुद शिकार हो रहा है. So let us start the reading the poem and know more about this. The snake trying to escape the pursuing stick. Trying, so यहाँ पे जो poem का title है that is repeating. The snake is trying to एस्केप, तो ये अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है। किससे बचाने की कोशिश कर रहा है? परसुइंग स्टिक्स। परसुइंग क्या होता है? फॉलोइंग। तो एक स्टिक है जो उसका पीछा कर रही है, जो उसको मारने की कोशिश कर रही है। विद सडन कर्विंग्स ऑफ थिन लॉन्ग बॉडी। कर्विंग्स मीन्स ट्विस्ट। तो अपनी बॉडी को क्या कर रहा है वो? उसकी बॉडी कैसी है? थिन एंड लॉन्ग बॉडी है, जो कि ट्विस्ट कर, वो उसको बार बार ट्विस्ट कर रहा है, ऐसे ऐसे ट्विस्ट कर रहा है ताकि वो अपने आप को उस स्टिक से बचा सके जो कि उसको मारने की कोशिश कर रही है। हाउ ब्यूटिफुल एंड ग्रेसफुल आर हिज शेप्स। एंड नाउ द पोइट इज सेइंग कि उसकी जो बॉडी है वो बहुत ज़्यादा ग्रेसफुल लग रही है जब वो ऐसे मूव कर रहा है और जो शेप्स बन रही हैं। और वो बता रहा है कि उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग है, अट्रैक्टिव है और वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। He glides through the water away. Glides means moves. So the poet is saying कि वो अब कहाँ चला गया है? अब वो पानी में कहीं चला गया है। The water away from the stroke, और उस हिट से अपने आप को बचाने के लिए पानी में चला गया है वो। ओ लेट हिम गो ओवर द वाटर। तो यहाँ पे जो पोइट है व्हाट ही इज़ सेइंग, ही इज़ रिक्वेस्टिंग कि प्लीज़ उसको जाने दो पानी में, इनटू द रीड्स। रीड्स क्या होती हैं? मार्शी प्लांट्स होते हैं। सो ही इज़ सेइंग कि उनको उसको जो ये जो मार्शी प्लांट्स हैं ये पानी में उगते हैं, तो ही इज़ सेइंग कि उसको पानी में से होके जाने दो ताकि वो वहाँ रीड्स में जाके अपने आप को छिपा ले और वो हर्ट ना हो, बिना उसके कोई चोट पहुँचे वो वहाँ पे जाके छिप जाए जहाँ पे वो उसको कोई अटैक ना करे। स्मॉल एंड ग्रीन ही इज़ हार्मलेस इवन टू चिल्ड्रन। अब यहाँ पे जो पोइट है ही इज़ डिस्क्राइबिंग द स्नेक। हाउ इज़ ही, तो पहले हमें ये बताया कि हिज बॉडी इज़ थिन एंड लॉन्ग। नाउ ही इज़ सेइंग कि वो स्मॉल है और वो ग्रीन है और वो क्या है? ही इज़ हार्मलेस इवन टू चिल्ड्रन। इवन कि वो बच्चों को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अलॉन्ग द सैंड ही ले अनटिल ऑब्जर्व। वो बड़े आराम से जब उसको ऑब्जर्व नहीं किया था, वो क्या कर रहा था? वो सैंड पे लेटा हुआ था, बड़े आराम से रेस्ट कर रहा था जब तक कि उसको ऑब्जर्व नहीं किया गया, पीछा नहीं किया गया। एंड नाउ ही वैनिशेस। वैनिशेस मीन्स डिसअपियर्स। अब वो कहाँ चला गया है? वो डिसअपियर हो गया है कहीं पे। इन द रिपल्स। रिपल्स, व्हाट आर द रिपल्स? रिपल्स होते हैं जब हम पानी में कोई पत्थर फेंकते हैं उसके आसपास ऐसे सर्कल्स बन जाते हैं, इनको हम रिपल्स बोलते हैं। तो अब वो कहीं डिसअपियर हो गया रिपल्स में, अमंग द ग्रीन स्लिम रीड्स। और वो अब कहीं ग्रीन कलर की जो रीड्स हैं अगेंस्ट बुशेस जो हैं उनमें जाके वो छिप गया है अपने आप को बचाने के लिए। सो हियर बाय दिस पोइम, थ्रू दिस पोइम द पोइट इज़ रिक्वेस्टिंग द पीपल नॉट टू किल द एनिमल, दिस एनिमल, बिकॉज दाउ मैनी ऑफ द स्नेक्स आर हार्मफुल ऑल्सो। और हमें लगता है कि सारे के सारे जो स्नेक्स होते हैं वो हार्मफुल होते हैं, बट सम आर हार्मलेस ऑल्सो। सो वी शुड नॉट किल द snakes without any reason. So let us start discussing the rhyme scheme of the poem. So there is no rhyme scheme used in this poem. What is meant by rhyme scheme? जब कोई लाइन के लास्ट वाले
जो वर्ड्स हैं वो आपस में राइम कर रहे हो, बट हियर यू कैन सी नो वर्ड इज राइमिंग विद द अनदर, सो इट इज़ रिटन इन द फ्री वर्स में इसको लिखा गया है. इट हैज़ बिन रिटन इन द फॉर्म ऑफ अ स्टोरी. सो नेक्स्ट वी कैन सी what is the next literary device that the poet has used over here. The poet has used enjambment here. What is enjambment? Enjambment में क्या होता है? There is no use of the punctuation mark at the end of a सेंटेंस ऑफ अ पोएम, एंड ऑफ अ लाइन. सो उसको हम एंजैपमेंट बोलते हैं. तो सी हियर यू कैन सी इन द फर्स्ट लाइन there is no punctuation mark, it is running into the second line. In the third line no punctuation mark, it is running to the fourth line, and fourth line there is no punctuation mark, it is running into the fifth line. So here in the sixth as well no punctuation mark has been used, it is running into the next line here also. So enjambment has been used very frequently in this poem. Here sand observed, and now rip hills. In the last we are having the punctuation mark. Next the poet has used transferred epithet over here. What is meant by transferred epithet? ट्रांसफर्ड एपिथेट इज कि जब किसी जो हमारा एक बार जो एक वो यूज़ हुआ है, वेट, एपिथेट या सो जो हमारी पोएम में एक तो एडजेक्टिव हुआ है, एडजेक्टिव के साथ एक नाउन यूज़ हुआ है, मगर ये जो हमारा एडजेक्टिव है दैट इज़ नॉट फॉर दिस नाउन, दिस इज़ यूज्ड फॉर समथिंग एल्स. सो हियर यू कैन सी परसुइंग स्टिक. परसुइंग मतलब एक स्टिक पीछा कर रही है. सो ऑब्वियसली ये जो परसुइंग इट इज़ द एडजेक्टिव, स्टिक इज़ द नाउन. बट ये जो एडजेक्टिव है परसुइंग, ये ऑब्वियसली स्टिक के लिए नहीं यूज़ हुआ है, ये उस इंसान के लिए यूज़ हुआ है जो उसको चेज़ कर रहा है, जो उस स्नेक को मारने के लिए उसको चेज़ कर रहा है. ऑब्वियसली स्टिक तो अपने आप से वो घूम ही नहीं सकती, किसी के ऊपर जा नहीं सकती, किसी का पीछा नहीं कर सकती. सो परसुइंग वर्ड हैज़ बिन यूज्ड फॉर द पर्सन जो उसका पीछा कर रहा है. सो इट इज़ द एग्जाम्पल ऑफ ट्रांसफर्ड एपिथेट. सो नेक्स्ट द पोइट हैज़ यूज्ड alliteration over here. What is alliteration? Use of any consonant sign in close relation of word. You can see he and harmless, its sound has been used here twice. So this is the example of alliteration. Next the poet has used, that's it. Yeah, so there no other yes, so there is no other literary device that the poet has used in this poem. So I hope you like the poem, and I hope you like the video as well. If you did, please do tell me in the comments. If you have any thing to tell me, that also can be told in the comments only. I'll be waiting for your comments. If you still want any query, any improvement in the poem, for that also please do tell me in the comments. I'll be waiting for your comments. And thanks for watching the video. I'll be waiting for your comments as well. If you like the poem, please like it and subscribe my channel. Thank you and have a nice day. Enjoy your day. Bye bye.